لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أوفوا عهده أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين قال الله قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم صل على محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك دے رہے ہیں فرشتے سلامی تم درودوں کی مالا بنا لو دے رہے ہیں فرشتے سلامی تم درودوں کی مالا بنا لو یہ مہینہ ہے بہت ہی پیارا اپنے دل کو مدینہ بنا لو جن کے ہاتھوں میں ہے ان کا دامن جن کے ہاتھوں میں ہے ان کا دامن نام احمد ہے جس دل کی دھڑکن جو ہے پہچان ہم عاشقوں کی اپنے دل میں تم ان کو بسا لو عزیزات محترم سامعات عزت مآب رمضان المبارک کے دن بہت تیزی سے گزر رہے ہیں موسم بدلتا جا رہا ہے رحمت کا سفر شروع ہوئے آج 19 دن ہو گئے جس میں ہم نے مغفرت کے شہروں کی بھی سیر کی اور اب وہ نظارہ سامنے آنے والا ہے جس میں دوزخ سے آزادی کے اعلانات شروع ہو جائیں گے مگر کن کے لیے یہ سوال ہے مگر کن کے لیے کیا اتنے بڑے انعامات کیا اتنا بڑا ریٹرن ہر عبادت کرنے والے کے لیے ہے ہر نماز کا یہی صلہ ہے ہر روزے کا یہی اجر ہے یہ وہ سوال ہے جو آج کی گفتگو میں ہمارے ساتھ ساتھ چلے گا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين رب ذوالجلال اپنی کتاب عظیم میں ارشاد فرما رہا ہے کہ ان لوگوں کو نہ حکم دیا گیا مگر اس بات کا کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اس کے دین میں مخلص ہو کر اخلاص کے بغیر عبادتوں کا انجام کیا ہوگا اور ان عبادتوں میں سے ہمارے حصے کیا آئے گا یہ آج کا بہت اہم ٹاپک ہے آج اس لیے اس کی سلیکشن کرنے کی طرف اللہ کریم نے دھیان عطا کیا کہ ہم نے کل اعتکاف کے متعلق سیر حاصل گفتگو کی اور اس کے تمام احکام فضائل مسائل کو سمجھنے کی کوشش کی تو ایک عرصے سے یہ مشاہدہ ہے کہ لا تعداد لوگ رمضان المبارک کے اس آخری عشرے میں اعتکاف کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو معتکف کرتے ہیں معتکف بنتے ہیں تو اس اعتکاف کے لیے ہمیں کئی باتیں سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے جن سے ہم سرفراز نہیں ہوتے تو مناسب لگا کہ اس سے متصل ہی یہ بیان کر دیا جائے
ताकि हमारी आने वाली इबादत और हमारा आने वाला आशरा नूरुन आला नूर हो सके। किसी काम में नियत में इखलास क्या होता है और बजाते ख़ुद नियत क्या होती है, जिसके लिए आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल अमालु बिन्नियात। अमाल का दारोमदार, अमाल का नतीजा, अमाल का बदला आपकी बजाहर वर्किंग पर मुरतब नहीं होता, बल्कि आपके दिलों के अंदर छुपी हुई नियत पर मुरतब किया जाता है। अल-मुफ़रादात में अल्लामा इस्फ़हानी लिखते हैं कि नियत को इस तरीके से समझिए कि किसी अमल की तरफ इंसान का जब दिल मुतवज्जे हो जाता है वो उसकी नियत होती है। साहिब मुहीत ने लिखा है कि किसी काम के फ़ायदे को हासिल करने के लिए और नुकसान को दूर करने के लिए जब इंसान कोई इरादा करता है तो उसको नियत कहते हैं, उस इरादे का नाम नियत है। इस्तिलाहाते शरीयत मुताहरा में इबादात में तमीज़ पैदा करने को नियत कहते हैं। तमीज़ कैसे पैदा होती है? नमाज़ों के औकात, इबादतों के मकामात और उनके दराजात की तरफ आपकी तवज्जो हो और आपको मालूम हो कि आप किस जगह पे किस वक्त में क्या करने जा रहे हैं, इसको नियत कहते हैं। बहुत आसान, बहुत मुख्तसर ये कि दिल के इरादे को नियत कहते हैं, ये इसका लुग़वी माना है। हम जो ख़ास तौर पर नमाज के लिए, रोज़े के लिए ज़ुबान से नियत के अल्फाज अदा करते हैं, इसका क्या मतलब होता है, इसकी क्यों ज़रूरत पेश आती है कि हम अक्सर गैर हाज़र दिमाग होते हैं, हमारी इबादत का लेवल बहुत लो है। बाज़ औक़ात हमारे दिल में कुछ और होता है, जहन में कुछ और होता है और कर हम कुछ और रहे होते हैं। इन चीज़ों से बचने के लिए उलमाए किराम ने फरमाया कि ऐसी हालत में बेहतर और अफसल ये है कि दिल के इरादे के साथ इंसान ज़ुबान के साथ भी नियत के अल्फाज अदा कर ले, ताकि दिल और ज़ुबान एक साथ काम करने लग जाएं और एक तरफ मुतवज्जे हो जाएं। तो मैंने अर्ज़ किया कि इबादात में तमीज़ पैदा करना शरीयत मुतहरा की इस्तिलाह में नियत कहलाता है। मसलन आप जाए नमाज पे खड़े हुए हैं नमाज पढ़ने के लिए, आपने सुन्नत भी पढ़नी है, फ़र्ज़ भी पढ़ने हैं, नफल भी पढ़ने हैं। आपने कब सुन्नत पढ़नी है, कब फ़र्ज़ और कब नफल, इन तीन किस्म की इबादात में जो आप इम्तियाज़ करेंगे और पढ़ते हुए आपको ये पता होगा कि मैं नफल पढ़ रही हूँ, सुन्नत या फिर फ़र्ज़, ये जो इम्तियाज़ और तमीज़ आपको जो हासिल हो गई है कि आपका दिल जम गया इस तरफ कि अब मैं नफल पढ़ रही हूँ, अब मैं सुन्नत पढ़ रही हूँ, अब फ़र्ज़ पढ़ रही हूँ, ये नियत है। आप इम्तियाज़ बता सकते हैं, मतलब आपसे कोई पूछे कि आपने क्या पढ़ा, आप फ़ौरन बताएं कि मैंने नफल पढ़े। वो जो कैफियत थी और आपके अंदर एक चीज़ जो जम गई थी, ठहर गई थी कि मैंने क्या पढ़ा, क्या अदा किया, इसी का नाम नियत है। क्या फ़र्ज़ सुन्नत नफल को अलग अलग बता सकें कि मैंने कब क्या पढ़ा और कितना पढ़ा। फिर इसी तरह औकात में तमीज़, वक्त असर का है, आप ये समझ रही हूँ कि मैंने जोहर पढ़ी है तो ये नियत का फतूर हो गया। असर पढ़ रहे हैं तो आपसे कोई सवाल करे कि आपने कौन सी नमाज़ पढ़ी, आप फ़ौरन कहें मैंने असर पढ़ी है, ये नियत है। आपने इम्तियाज़ कर लिया ना, अब आपको गलती नहीं लगी कि मैंने मगरिब पढ़ी है, जोहर पढ़ी है, असर पढ़ी है, जो वक्त था आपने वही बताया। इसी तरह से अगर हम कोई इबादत करते हैं तो किस जगह पे कर रहे हैं और किस जगह पे जाकर उसका अजर कितना है। मसलन एक हमारी इबादत हमारे घर में है और एक मक्कातुल मुकर्रमा में, हरम पाक में, और दूसरी मदीनतुल मुनव्वरा में, हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में।
तो वहाँ के अजर व सवाब के बारे में और वहाँ की फजीलत के बारे में इबादत करते हुए रोज़ा और नमाज की सूरत में या और भी कोई नेकी करें तो हमें ये पता हो कि इस वक्त जो हम कर रहे हैं उसकी अल्लाह की बारगाह में वैल्यू क्या है। ये सारी अकसाम नियत की है। बाज़ सूफिया और औराफा ने लिखा है कि किसी चीज़ के बारे में रज़ा के होने और ना होने की जो तमीज़ बंदे के अंदर पैदा होती है उस तमीज़ को नियत कहते हैं। और बाज़ ने यूं भी लिखा है कि गैर के ख़्याल से दिल को खाली करके अपने उस ख़ास काम की तरफ मुतवज्जे हो जाने का नाम नियत है। और नियत में इखलास कब आता है? जब गैर के ख़्याल से दिल को खाली करके सिर्फ महज अल्लाह के लिए अपने दिल और अपने अल्फाज को ख़ास कर लें, यह नियत का इखलास है। हज़रत फ़ुज़ैल बिन अय्यास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए बेहतर ये है कि हर बात करने से पहले अपनी नियत का जायज़ा ले लो। अगर उस बात के मुतल्लक तुम्हारी नियत खालिस नहीं है तो उस बात से रुक जाओ, वरना तुम्हारी बात ज़ाया हो जाएगी, उसका तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा। सोचते जाइए, ये अपने ऊपर बहुत बड़ा एहसान होगा कि जो बातें हम हमारी समातों से टकरा रही हैं इनके बारे में कभी ख़्याल भी पैदा हुआ, और अगर नहीं हुआ तो फिर हम सुबह से रात तक क्या कुछ ज़ाया करते हैं बशमूल अपनी इबादत की। और गुफ्तगू जो हम करते हैं, जो हमारा शोबा ख़वातीन का है इल्ला माशा अल्लाह, उसमें 70% से ज़्यादा ला यानी गुफ्तगू होती है। बेशक हम इल्मी हासिल कर रहे हों, बेशक हम तोलबाई क्यों ना हों, बेशक हम किसी अपने तालीमी मिशन के साथ अटैच क्यों ना हों, लेकिन मैंने कहा कि बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो अपने मनसब को अपने मिशन को समझकर ऐसी ला यानी बातों से रुक जाएंगे, वरना वो जो फितरत हमारी होती है वो गालिब होती है। और हम बहुत काम की चीज़ के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें जिनका ताल्लुक नहीं होता उनको शामिल कर लेते हैं। तो इनको समझना और इनके मुतल्लक संजीदा होना ये अशद ज़रूरी है अगर हम अपने आप को बचाना चाहते हैं। तो नियत पर ही अमल का दारोमदार होगा। नियत अच्छी ना हुई, अमल अच्छा हुआ ये ज़ाबिता है। नियत अच्छी ना हुई, अमल अच्छा हुआ तो अजर नहीं है। दूसरा ज़ाबता क्या है कि नियत तो अच्छी है मगर अमल अच्छा नहीं है, अब भी अजर नहीं है। आपको मेरे दोनों जुमलों की समझ आई? दोबारा समाप्त फरमाइए। नियत अच्छी नहीं है, अमल अच्छा है तो अजर नहीं है। अब दूसरी तरफ नियत तो अच्छी है, पहले नियत अच्छी नहीं थी, अब नियत तो अच्छी है मगर अमल अच्छा नहीं है, अजर अब भी नहीं है, तो क्या हमने कमाया? ये दोनों चीज़ें तो हमारे साथ लगी हुई हैं, कभी अमल अच्छा नहीं कभी नियत अच्छी नहीं, या ये होता है या ये होता है, अजर कहाँ है हमारा? हम तो खुश हो जाते हैं दो हज और दो उम्रे का सवाब, और यूं लगता है कि जैसे इधर से उठ के बाहर निकलेंगे तो आगे वो सवाब पड़ा होगा। सजदे से सर उठाएंगे तो आसमानों पे हमारे नाम के नारे लग रहे होंगे कि इतना सवाब इसके नाम लिख दिया गया। हम इबादात को यूं समझते हैं। नियत अच्छी नहीं, अमल अच्छा है, अजर नहीं है। नियत अच्छी है, अमल अच्छा नहीं है तो अजर नहीं है। हज़रत उमामा बाहली फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, फिदा का उम्मी व अबी, आका, एक शख्स अल्लाह की राह में लड़ता है, उसको शहादत नसीब हो जाती है, वो शहीद हो जाता है, उसका अंग अंग कट जाता है, जान का नजराना पेश कर देता है, खून का आखिरी कतरा भी नुचड़ जाता है। शहादत के साथ
उसकी ये ख्वाहिश भी थी कि मेरे दुनिया से जाने के बाद लोग मुझे शहीद कहें, मेरे ख़ानदान में और मेरे कबीले में मेरा एक नाम हो, दुनिया इस कबीले की तारीफ़ करे जिसमें से मैं शहीद बनूंगा, या फिर मेरा नाम जो है वो रोशन हो कि मैं शहीद हुआ, मैंने अपने आप को शहीद करवाया, तो उस शख्स के लिए क्या अजर है। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ला शई अलह, तर्जुमा अर्ज़ कर दूँ, ला शई अलह, उसके लिए कुछ भी नहीं है। क्या मामूली सी बात है जान दे देना? क्या मामूली सी बात है एक एक उज्व को कटवा लेना? क्या मामूली सी बात है मैदान जंग में सीना तान कर छलनी हो जाना? मगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं? आप फरमा रहे हैं कि ला शई अलह, उसके लिए तो कुछ भी नहीं है। आप फरमाते हैं, फिर अर्ज़ किया गया हैरानगी से, ताज्जुब से, कि इतना कुछ करने के बाद उसके लिए है ही कुछ नहीं। आपने फिर वही इरशाद फरमाया ला शई अलह, कुछ नहीं है उसके लिए। फिर तीसरी बार अर्ज़ किया गया तो आपने यही इरशाद फरमाया कि ला शई अलह, उसके लिए कुछ नहीं है। हम कितने आराम से कह देते हैं कि जो हमसे हो गया हमने कर लिया, अल्लाह तो बड़ा मेहरबान है, अल्लाह तो बहुत बख्शने वाला है, वो तो बहुत अता करने वाला है। गोया अल्लाह नहीं करना है जो करना है, हमने कुछ नहीं करना, हम वही करेंगे जो हमारी मर्ज़ी होगी, और हम माज़ अल्लाह अल्लाह को पाबंद करेंगे कि चूँकि तेरी ये सिफात है इसलिए तुझे ये करना है और करना चाहिए। क्या हमारी सोच के पीछे ये चीज़ होगी? आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह ला यक़बलु मिनल अमल, याद रखो अल्लाह करीम तुम्हारे अमाल में से कुछ कबूल नहीं करता, इल्ला मा काना लहू खालिसा, सिवाय उस अमल के जो खालिस उस अल्लाह के लिए किया जाएगा। बहुत मशहूर ये वाक़या जो मैंने कई बार कई मौके पे आपके सामने पेश किया होगा कि क़यामत का दिन होगा, रब्बुल इज़्ज़त लोगों को अमाल की हैसियतें अमाल की हकीकतें दिखाने के लिए तीन अशखास को अपनी बारगाह में तलब फरमाएगा। उनमें एक क़ारी क़ुरान होगा, एक उसकी राह में शहीद होने वाला होगा, और एक सखी होगा। तीनों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने दरबार में तलब फरमाएगा और वो हाज़िर हो जाएंगे। क़ारी साहब जब आगे आएंगे तो अल्लाह करीम फरमाएगा तूने क़ुरान पढ़ा ज़िंदगी में? क़ारी अर्ज़ करेगा ऐ अल्लाह मैंने तो सारी ज़िंदगी तेरा क़ुरान पढ़ा। अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा क्यों पढ़ा, मेरे लिए पढ़ा या फिर अपनी मशहूरी के लिए, आला दर्जे का कारी कहलवाने के लिए पढ़ा, अपनी अच्छी आवाज़ लोगों के सामने पेश की, अपनी तारीफ़ सुनने के लिए पढ़ा? तो अब तो वहाँ कुछ नहीं बोला जा सकेगा, कारी खामोश हो जाएगा। अल्लाह पाक फरमाएगा कि फिर तूने देखा कि हमने दुनिया में तुझे कितना नामवर बनाया, तुझे कितनी इज्जतें दी, दूर दराज तक तेरे नाम की शोहरत हुई, तो बस तेरे दिल के अंदर यही ख्वाहिश थी, इसलिए तूने ये फ़न सीखा और इसलिए तूने किरात की और इसलिए तूने उसको खूबसूरत अंदाज से पढ़ा, सो जो तेरा अजर था हमने तुझे दुनिया में दे दिया, अब तेरे लिए हमारे पास कुछ नहीं है। मैं इस वाक़े को ज़्यादा तवील नहीं करूँगी क्योंकि मैंने चंद नई बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है, इसको बस अपनी यादाश्त में ले आइए। फिर इसी तरह शहीद आएगा, उसका जिक्र मैं पीछे कर चुकी, फिर सखी आएगा जिसको अल्लाह ताला ने माल दिया था, दौलत दी थी, और वो क्या करता था भला, वो एक हाथ में उसके आटे की बोरी होती थी और दूसरी तरफ से एक बंदा जो है वो उसकी तस्वीरें बना रहा होता था, और वो एक मजबूर और गरीब और मुफलिस बंदा जिसकी ज़िंदगी का तमाशा बनाया जा रहा होता, उसकी फिर तस्वीर दूसरे दिन मीडिया पे आ जाती, टीवी में आ जाती, अखबार में आ जाती, और आजकल तो हर घर में अपना मीडिया है, सोशल मीडिया पे आ जाती हैं हर चीज़, और वो उस पे फ़ख्र कर रहा है कि मैंने ये किया, इतने लोगों को मैंने इतनी बोरियां आटा तकसीम कर दिया, और उसे नहीं पता कि मेरे आटा लेके जाने के बाद मेरे पास से
कितनी ख़वातीन और कितने लोग मजबूर होकर घरों में बैठ के आंसू बहा रहे होंगे कि कल हमारी तस्वीरें दुनिया देखेगी और वो उन्हें पता चलेगा कि हमने आटा मांग के लाया फलां बंदे से, पैसे लाए, ज़कात दी, तशहीर कर दी, सिलाई मशीनें दी, तशहीर कर दी, राशन के पैकेट बना के दिए, तशहीर कर दिए। जो चीज़ें, एक चीज़ है आप कहते हैं कि हमारी नीयत ये नहीं थी, याद रखिए नीयत को शो ऑफ करने के साथ साथ आपको उस शख्स की इज्जत नफ्स का भी ख्याल रखना है जिसके साथ आपकी नेकी मुंसलिक हो रही है। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि मेरी नीयत तो ये थी, आप अपनी सिर्फ नीयत को डिफेंड करें और दूसरे शख्स की इज्जत नफ्स का ख्याल ना रखें तो यहाँ पर भी आपके लिए गुनाह होगा। आपको वो तरीका इख्तियार करना पड़ेगा जिससे जिसको आप दे रहे हैं उसकी इज्जत नफ्स मजरूह ना हो, बल्कि वो आपके लिए दुआ करने पर मजबूर हो जाए और अल्लाह का शुक्र अदा करने पर मजबूर हो जाए। तो क्या होगा, कारी कुरान शहादत पाने वाला, अपना माल अल्लाह की राह में लुटाने वाला, अहले माशर देख रहे होंगे, फरिश्ते खींच कर उनको दोजख में ले जा रहे होंगे। ये मेरी बात नहीं है, आप मुझे झुटला दें कि आप ये क्या बयान कर रही हैं और लोगों को डरा रही हैं, ये तो मुस्तफ़ा करीम का फरमान है जो रहमतुल लिल आलमीन है। और वो कहाँ से फरमा रहे हैं, वो उस दोजख का, उस मैदान माशर का नक्शा जो रब्बे जुल जलाल ने आपको मुतमस्सल करके पहले दिखा दिया उसको बयान फरमा रहे हैं। हम दीन को अपनी मर्ज़ी पे ढालने की कोशिश करते हैं और हम चाहते हैं जैसे हम चाहते हैं दीन वैसा हो जाए, ये नहीं हो सकता, क़यामत तक नहीं होगा। तो अज़ीज़ात मुहतशम, हम आगे चलेंगे कि इन लोगों ने अपने फ़न पे अबूर हासिल करने के लिए कितना वक्त लगाया, जान कितने अरसे में तैयार हुई और फिर अल्लाह की राह में क़ुरबान हो गई और फिर माल कितने अरसे में कमाया और फिर उसको ख़र्च भी किया, मिला क्या, सब कुछ बेकार चला गया। दूसरी तरफ एक और ईमान को जिला बख्शने वाला और दिलों को पुर नूर करने वाला मंजर उसी मैदान माशर में नजर आएगा। अल्लाह तबारक व तआला कुछ लोगों को उनके नामा आमाल उन तक पहुंचाएगा, उनको देगा और फरमाएगा कि देखो ये नामा आमाल तुम्हारे। तो वो लोग कहेंगे कि या अल्लाह नामा आमाल तो हमारे हैं मगर मैं तो सारी ज़िंदगी अपने गांव से बाहर नहीं निकला, अपने शहर से बाहर नहीं निकला, मेरे नामा आमाल में लिखा हुआ तुझे इतने हज का सवाब है, तो ये सवाब किधर से आ गया, शायद ये वो चुप कर जाएगा क्योंकि ये तो नहीं कह सकता कि माज़ अल्लाह या अल्लाह तूने गलती से लिखवा दिया, खामोश हो जाएगा। फिर वो पढ़ेगा कि उसके नामा आमाल में लिखा होगा कि इतने उम्रे करने का सवाब, वो फिर हैरान हो जाएगा, या अल्लाह मैंने तो तेरा घर नहीं देखा, तेरे हबीब का दर नहीं देखा, तो फिर मेरे नामे आमाल में उम्रे के सवाब कैसे, इतनी नेकियों के सवाब, इतनी सखावत के सवाब, ये सवाब वो सवाब पहाड़ों के बराबर सवाब लिखे हैं। तो बंदा हैरान होकर मुतअज्जब होकर रब्बुल जलाल की बारगाह में अर्ज़ परदास होगा कि मौला ये क्या है। अल्लाह करीम फरमाएगा सुन, तूने हज नहीं किया मुझसे ज़्यादा कौन जानता है, तूने उम्रा नहीं किया मुझसे ज़्यादा कौन जानता है, तू अपने इलाके से बाहर नहीं निकला, तेरे पास माल नहीं था कि तू खर्च करता, मुझसे ज़्यादा कौन जानता है, मैं ही तो अता करने वाला था, मगर तेरे नामा आमाल में जो लिखे गए हैं ना वो इसलिए लिखे गए हैं कि तू गरीब था, जब तेरे सामने से कोई बंदा हज करने जाता था तो तेरी आँखें अश्क बहाती थी, दिल तड़पता था और तेरे अंदर एक गहराइयों में से कहीं से एक कसक उठती थी, एक ख्वाहिश पैदा होती थी, काश मेरे पास भी कुछ होता तो मौला मैं भी तेरा घर देखता, तू सारी ज़िंदगी तड़पता रहा, ये ख्वाहिश करता रहा, तू मेरे घर में नहीं जा सका, तो ऐ बंदे देख मेरी रहमत का आलम देख कि मैंने तेरे दिल को देखा, वहाँ तड़प ही तड़प थी, वहाँ सच्चाई सच्चाई थी, तो फिर तू तो घर बैठा रहा, मैंने तेरे नामा आमाल में उतने सारे हज्जों के सवाब लिख दिए जितने लोगों के जाने पे तू तड़पता और रोता था, तो तुझे घर बैठे मैंने सवाब दे दिया ऐसे ही उम्रे पर, और जब मालदार सखावतें करते थे, लोगों की मदद करते थे तो तेरा दिल तड़पता था और तू रोता था मेरी बारगाह में, कहता था या अल्लाह काश तूने मुझे भी माल दिया होता तो मैं भी दिल खोल के खर्च करता, तो तेरे पास माल तो नहीं था मगर तेरे अंदर तड़प सच्ची थी, इखलास बहुत था, लिहाजा
कुछ ना देने के बावजूद तेरे नामे अमाल में जितनी तेरी नीयत थी मैंने उतने सवाब लिखवा दिए। इब्ने मुवाफिक एक इंतहाई नेक पारसा शख्स गुजरे हैं, उनके साथ भी ऐसा ही हुआ। यानी एक मर्तबा उन्होंने अपनी रकम जमा की हज करने के लिए, अब जब वक्त आया हज का, करीब आ गया वक्त, तो उन्होंने सोचा कि मैं हज के लिए जाऊं, मगर जाने से पहले एक दो दिन या चंद दिन रह गए निकलने में, तो यकदम उनकी बीवी की शदीद हालत ख़राब हो गई, बीमारी बहुत तूल इख्तियार कर गई। सख्त बीमारी और कमज़ोरी और नकाहत की वजह से उनकी बीवी ने ख्वाहिश जाहिर की कि मुझे गोश्त ला दो। गोश्त लेने के लिए निकले, रात का वक़्त था। अब रात के वक़्त गोश्त तो कहीं मिला नहीं, लेकिन गुज़रते हुए गली में से किसी घर के अंदर से गोश्त पकने की खुशबू आई। कहने लगे चलें, कोई हर्ज नहीं, इस वक्त रात है, ख़रीदना जाना मुश्किल होगा, कहीं से नहीं मिलेगा, तो मैं इनसे तलब कर लेता हूँ। दरवाज़ा बजाया और अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। अंदर से आवाज़ आई कि गोश्त तो पक रहा है, लेकिन हज़रत ये गोश्त आपके खाने के काबिल नहीं है। कहा वो क्यों, अगर आप खा सकते हैं तो मैं क्यों नहीं खा सकता। कहा इसलिए कि हमारे घर में महीनों से फाका चल रहा था, अब हमारी मौत करीब नज़र आ रही थी, मेरे बच्चों की हालत गैर हो रही थी, और जब कोई चीज़ मुझे उनको खिलाने के लिए नहीं मिली तो मैं मजबूर होकर चादर लपेट कर बाहर निकली। बाहर निकली तो आबादी से बाहर मुझे एक मुर्दार पड़ा हुआ नज़र आया। मेरे पास कोई चाराकार नहीं था, मैंने छुरी ली और उस मुर्दार से कुछ गोश्त काटा। वो गोश्त ला के मैंने इन बच्चों के लिए पकाया, अभी वही गोश्त पक रहा है जिसकी खुशबू महसूस करके आ पाए। तो ये गोश्त आपके खाने के काबिल नहीं है, क्योंकि हम तो मौत के करीब थे और जान बचाना फ़र्ज़ था, तो मैंने अपने बच्चों को मुर्दार खिलाने का फ़ैसला कर लिया। तड़प गए, सर से पैरों तक हिल गए। घर आए, गोश्त तो बीवी के लिए नहीं मिला, मगर वो जितनी रकम जमा की थी, काफ़िला तैयार था, साथी तैयार थे, एक दो दिन के बाद काफ़िला निकलने वाला था, मगर रातों रात वो जो सामान ज़्यादे राह जमा किया था और जो पैसा जमा किया था वो सारा उठाया और वापस आके उस घर का दरवाज़ा बजाया और घर दरवाज़े के अंदर वो सारी चीज़ें रख कर वापस चले गए। लोग साथी बुला रहे हैं कि जाने का वक्त हो गया, काफ़िला कूच करने वाला है, तो आप चलें, मगर ये आगे पीछे बात को कर देते हैं और नहीं जाते। फिर हज का वक्त आ गया, हज हो गया, लोग सब चले गए, काफ़िला सारा चला गया, और जिस तरह आज भी लाखों लोग एक वक्त में हज कर रहे होते हैं, हज हो रहा था और लोग हज कर रहे थे, कुछ लोग लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं लगा रहे थे, तो जो बहुत से अल्लाह वाले थे उनको रब्बे करीम ने ये आवाज़ सुनाई जो हातिफ़ गैबी से आई। लोग कहते थे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, और हातिफ़ गैबी से आवाज़ आती थी ला लब्बैक ला लब्बैक। कोई लब्बैक नहीं है तुम्हारी, कोई हाजिरी कबूल नहीं है। हाँ, आवाज़ आती कि छः लोगों का हज कबूल है, सारे मजमाए हज में से छः लोगों का हज कबूल है, जिनमें एक इब्ने मुवफ़िक भी है, वो जो अपने घर में बीमार बीवी के पास बैठा हुआ है, जिसका काफ़िला जा चुका है, वो घर में बैठ के रो रहा है कि या अल्लाह तेरी क्या हिकमत थी कि मैं इस काबिल ना हुआ कि मैं तेरे दरबार में जा सकता। वहाँ रब ऐलान करवा रहा है मजमाए हज के अंदर कि छः लोग जिनका हज कबूल हुआ है, पाँच वो हैं जो मौजूद हैं और छठा वो है जो इब्ने मुवफ़िक अपने घर में है। फिर सिर्फ वो सदा नहीं सुनाई दे रही, जो काफ़िला आपके इलाके से गया था, मतलब उनका वो तो टालते रहे कि आप लोग चलें, मैं काफ़िले के साथ मिल जाऊँगा, मैं आ जाऊँगा, ऐसा हो जाएगा। अब वो लोग तो चले गए अपने अरेंजमेंट के मुताबिक, तो हज हो गया। और जो लोग वापस आए कई महीने के बाद हज करके, तो लोग बाकायदा मुबारकबाद देने के लिए इब्ने मुवफ़िक के घर में आए कि कमाल है कि हम भी तुम्हारे साथ गए, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें क्या रुतबा अता फ़रमाया
कि वहाँ ऐलान होता रहा कि तुम्हारा हज कबूल है, तुम कितने आला बख्त हो, कितने खुशबख्त हो, तुम हम सब में बहुत इम्तियाज़ रखते हो, बहुत शान रखते हो, हम तुम्हारे घर में तुम्हें मुबारकबाद देने आए। वो हैरान होते, कहते मैं तो हज के लिए गया ही नहीं, मैं तो यहाँ था, मैं तो घर था, तो किस चीज़ का अल्लाह करीम ने बदला अता किया? वो अमल जो सूरत थी, अमल की सूरत क्या थी? मक्का शरीफ पहुँचते, इहराम बांधते, तवाफ़ करते, उमरे करते, हज करते, सही करते, और ये सब कुछ करने के बाद वो सारा मुकम्मल करके वापस आते तो हज होता। अब इसमें से तो कुछ भी नहीं किया, और जो करते रहे उनके लिए तो ला लब्बैक की सदाएं आती रहीं, मगर जो घर बैठा हुआ इखलास के उस दर्जे पे पहुंच गया जो जाने वाले ना पहुंच सके थे, तो रब्बे जुल जलाल ने वहाँ से खुशखबरियाँ और मुबारकबादें भिजवाईं कि मेरे बंदे को घर में जाके मुबारकबाद दीजिए। ये चीज़ हम समझने के लिए अजीज़ात मोहतरम तैयार नहीं होते। हम जो एक हैयत अपने अंदर कायम कर चुके होते हैं, जो शक्ल बना चुके होते हैं, जहाँ हमारा दिल मुतमईन होता है, हम वो करने को तैयार होते हैं। हम ये नहीं देखते कि हमारा रब किस चीज़ पे राज़ी होता है। मैंने कल एतिकाफ़ की फजीलत में भी ये जुमला अर्ज़ किया था, अगर आपकी समातों में महफूज हो, कि हमें ये नहीं देखना चाहिए कि लोग ये कर रहे हैं या हमारा ये दिल कर रहा है तो हमने ये करना है। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतिकाफ करने पर दो मकबूल हज, दो मबरूर हज और दो मकबूल उम्रों का सवाब इरशाद फरमाया है, तो दूसरी तरफ भी तो देखिए ना, आपने ये भी तो फरमाया कि अगर किसी मोमिन की, मुसलमान की ज़रूरत पूरी करने के लिए कोई शख्स अपना काम छोड़ के उसके साथ चल पड़ता है, वो काम होता है या नहीं होता ये अलग बात है, वो कामयाब होता है या नहीं होता, उसके साथ चलने की जो कुर्बानी देता है और जो वक्त सरफ़ करता है, उसकी वजह से रब्बे करीम 10 साल के उम्रों का सवाब उसको अता करता है। मगर ये बात हमें अपील उस तरह नहीं करती जिस तरह ज़ाहरी इबादत करती है, जैसे बाकी लोग कर रहे होते हैं हम उस पर खुश होते हैं। ये कितनी बड़ी मिसाल और कितना शानदार इसार जो हमारे सामने आ रहा है। सफ़र भी नहीं हुआ, मुशक्क़त भी नहीं हुई, इतना वक्त भी नहीं गुजरा, मगर वो जो इखलास से नियत था वो ऐसा काम कर गया कि जाने वाले तो पीछे रह गए, घर बैठने वाला मकबूल हाजी बन गया। जी तो आप देखिए, दूसरी तरफ हमने आज तक जंगे बदर के वाक़यात सुने, तादाद सुनी, किताबों में पढ़ी, कितनी तादाद बोलिए, नहीं याद कितनी तादाद है? हर जगह पे, हर किताब में 313 तादाद लिखी है। जब हम तफसील देखते हैं, कुतुब हदीस को देखते हैं, और वहाँ शिरकत करने के वाक़यात और अकाल इस्लात वसलाम के साथ जाने वाले और दीगर उमूर पे जो मामूर हुए लोग उनको देखते हैं, तो तफसील हमारे सामने ये आती है कि 313 जो असहाबे बदर थे उनमें से 305 लोग बनफ्स नफीस अकायद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैदान बदर में तशरीफ़ ले गए थे। 5 में कितने और जमा करें तो 13 बनते हैं जी, वो 8 लोग नबी अलैहिस्सलात वसलाम के साथ नहीं थे, उन्होंने गजबे में शिरकत नहीं की, उनने तलवारें नहीं उठाई, वो सवारियों पे बैठ के जंगे मैदान जंग में नहीं गए, मगर आज तक हर जगह पे आपको जो तादाद मिलती है 313 मिलती है। वो जो 8 नहीं थे वो कहाँ थे? जहाँ भी थे तो उनका नाम इस तादाद के अंदर शामिल क्यों है? इसलिए कि वो जो 8 अफराद थे, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को मुजाहिदीन के साथ निकलते हुए देखा तो उनके ज़िम्मे कुछ अहम ड्यूटियाँ लगा दी। उन ड्यूटियों को सरंजाम देने के लिए वो 8 अफराद इन 313 में से पीछे मदीना तैयबा में रहे, और वहाँ रहकर उन्होंने वो ड्यूटियाँ सरंजाम दी जो अकालसलाम ने उनके सुपुर्द की थी। अब जब हम बात करते हैं कि माले गनीमत आया तो कितने लोगों में तकसीम हुआ, 313 में, हाजिर कितने लोग थे, 313, जंग कितने लोगों ने लड़ी, 313 ने, और बदरी सहाबा कितने सहाबा हैं, 313, वो बदर में गए भी नहीं,
मगर आज तक हम यही सुन रहे हैं कि वो 313 है और वो तमाम सहाबा से अफजल सहाबा है। क्या था? नियतुल मोमिनी खैरु मिन अमलिही। उन सहाबा इकराम ने नियत कर ली थी, वो चल पड़े थे, मगर आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने उनकी ड्यूटियां तकसीम कर दी। वो जिहाद में मैदान में बाकी साथियों के साथ नहीं थे। जब माल गनीमत तकसीम हुआ तो उनको पुकार के उनको उनका हिस्सा दिया गया। जब नाम की लिस्ट तैयार हुई तो 313 नाम पूरे तैयार किए गए कि ये सारे बदरी सहाबा हैं। और जब अल्लाह करीम ने अजर और वो खसूसियत अता फरमाई तो उसमें भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 8 अफराद को भी बराबर का शरीक फरमाया। ये क्या था? ये वो इखलास था जो काम ना करने के बावजूद उतना अजर दिला रहा है, उतनी शान अता करवा रहा है जितनी उन लोगों को मिली जो शहीद हुए, जितनी उन लोगों को मिली जो गाजी बन के वापस आए, जितनी उन लोगों को मिली जो ज़ख्मी हुए, उसके मुताबिक अल्लाह करीम ने इनको भी शान अता फरमाई। ये वो इखलास था नियत का। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने तौरात की अलवाह उठाईं, तख्तियाँ जो तख्तियों की सूरत में तौरात थी, तो पढ़ते पढ़ते उसके अंदर एक उम्मत का तज़किरा पढ़ा। क्या शानदार तज़किरा था, क्या आला मयार वहाँ लिखा गया, और किस तरीके से उस किताब के अंदर उस उम्मत की शान लिखी गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पढ़ा कि एक ऐसी उम्मत है, उसकी शान ये होगी कि जब वो नियत करेगी तो सिर्फ नियत करने पे रब उसे पूरी नेकी अता कर देगा, और जब वो नेकी करेगी तो फिर उस जैसी 10 के बराबर अल्लाह उसे सवाब दे देगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब पढ़ा ना तो हैरान हुए, रुक गए, तौक़्फ़ फरमाया, देखा या अल्लाह ये उम्मत मुझे मिल सकती है। सवाल कर दिया कि या अल्लाह इतनी आलीशान उम्मत और ऐसी आला बख्त उम्मत ये मुझे मिल सकती है। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया, कलीम दिल का उम्मत मोहम्मद, वो तो मेरे मोहम्मद की उम्मत है, वो तो मेरे महबूब की उम्मत है जिसे आखिरी ज़माने में आना है। ये शान उस उम्मत की है। तो इस उम्मत का ये मर्तबा कि नियत पर कामिल नेकी और नेकी पर 10 के बराबर अजर और सवाब, ऐसा सवाब हासिल करने के लिए और ऐसी नियत पे पूरी नेकी हासिल करने के लिए क्या चाहिए, क्या दरकार है? 3 चीज़ें, तवक्कुल, यकीन और कामिल ईमान। इन सब को मुस्तहज़र करते हुए, हाजिर करते हुए जिस वक़्त हम नियत करेंगे तो कामिल नेकी मिलेगी, और इन तमाम चीज़ों की मौजूदगी में जब हम काम करेंगे तो फिर हमें 10 के बराबर अल्लाह करीम सवाब अता फरमाएगा। मन जा अबिल हसनती फलहू अशरु अम्सालिहा, जो एक नेकी लाएगा। अब यहाँ देखें ना, वो डिटेल नहीं है, ये उन लोगों के लिए भी जवाब है जो कहते हैं कि कुरान हमारे पास भी है, कुरान उनके पास भी है। तो ठीक है, आप पढ़ें मन जा अबिल हसनती फलहू अशरु अम्सालिहा, तो फिर आप ज़ाहरी तौर पर वो अमल करें, फिर अपने नामा अमाल को जाके देखिएगा कि आपको वो 10 मिली वहाँ लिखी हुई हैं नहीं। उन 10 तक पहुँचने के लिए किसी का दामन थामना पड़ेगा, किसी से तफसील सुननी पड़ेगी, किसी से सीखना पड़ेगा, तरबियत करवानी पड़ेगी, तब हम उस नतीजे तक पहुंच सकेंगे। वो जो 10 मिलेंगी वो तब मिलेंगी। तो मैंने क्या अर्ज़ किया, 3 चीज़ें, तवक्कुल, यकीन और ईमान। फिर पता क्या होता है, जब ये 3 चीज़ें मिलकर एक अमल मर्ज वजूद में आता है तो फिर उसके जवाब में एक शख्स आता है दरवाजे पर और वो आके रोटियां पेश करता है, और लेने वाला उस रोटी उन रोटियों को गिनता है, और गिनने के बाद वो एक दावे से कह देता है कि ले जाओ ये रोटियां मेरी नहीं है, ये तादाद पूरी नहीं है। वो दावा किसके साथ किया जा रहा है? रब्बे जुल जलाल के साथ। और ए बंदे तेरी औकात क्या, और बंदा का है? वो बंदी हैं, वो कौन है? राबिया बसरिया हैं। रोटी दे दी, कितनी? 2 रोटियां दे दी। थोड़ा वक्त गुजरा, वादा पूरा हुआ, रोटी देते हुए फिक्र नहीं की, मेहमान घर में बैठे हैं, कनीज बता रही हैं कि 2 ही रोटियां हैं, मेहमान बैठे हैं उनके खाने के लिए और कोई चीज़ नहीं है, और उधर दरवाजे पे कोई मांगने वाला आ जाता है, कहा जाओ जाके 2 रोटियां दे दो। क्या
आगे नज़र है, सौदा किया जा रहा है, तिजारत हो रही है, टेंशन नहीं है। क्यों? वहाँ बला का तवक्कुल है, बला का ईमान और यकीन है। लिहाजा हो ही नहीं सकता कि जिस वक्त में ज़रूरत है अल्लाह करीम उस वक्त को मिस कर दे। क्या मैं और आप भी ऐसा दावा कर सकते हैं? हो सकता है? बोलिए तो सही ना, नहीं हो सकता। क्यों? हमारे अमल में जान ही नहीं है, यकीन ही नहीं है, और फिर तवक्कुल भी नहीं है। हम दे के भी सोचते रहते हैं पता नहीं कब मिलेगा, मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। तो जिस ईमान का ये आलम होगा वो बेचारा दावा क्या करेगा। हाँ, जब तवक्कुल बामे उरूज पे है, यकीन बामे उरूज पे है, ईमान बामे उरूज पे है, तो रोटियां तो दे दी हैं, मेहमान तो वहीं बैठे हुए हैं, फिर दरवाज़ा बजता है, फिर कोई शख्स रोटियां लेके आता है, कहा रोटियां गिनो, कहा रोटियां इतनी इतनी हैं, कहा नहीं ये गलती से आई हैं, वापस भेज दो, कहा इतनी रोटियां और मेहमान घर में बैठे हैं, हज़रत आप क्या कर रही हैं, आप रोटियाँ वापस कर रही हैं, कहा बस तुम चुप हो जाओ, रोटियाँ वापस भेज दो, रोटियाँ वापस कर दी। फिर कुछ वक्त गुजरा, अभी गुफ्तगु जारी है, फिर दरवाज़ा बजता है, फिर बंदा आया रोटियां लेके, वही जो पहले आया था, कहा जाओ जाके रोटियां वसूल करो और गिन के मुझे बताओ, कहा 20 रोटियां हैं, कहा रख लो, कहा रख लो। कहा वजह क्या है कि आपने पहले इतनी रोटियां वापस कर दी अब ले ली, आपको कैसे पता चला? कहा तुम्हें नहीं पता कि रब्बे जुल जलाल ने फरमा रखा है मन जा बिल हसनती फलाहु अशरु अमसालिहा, तो जब उसका वादा है तो उसने क्यों थोड़ी रोटियां भेजी मुझे। ये है बंदगी, ये है दावा, ये है इखलास, ये है तवक्कुल और ईमान और यकीन की दौलत। कब मिलेगी हमें? शायद जैसी ज़िंदगियां हम जी रहे हैं ऐसी 10 ज़िंदगियां भी और मिल जाएं तो ऐसा तवक्कुल ना मिल सके। हाँ, अगर आज ही हम चाहें आज उस रास्ते पे चल पड़े तो आज भी नसीब हो सकता है। ये डिपेंड करता है हमारे ऊपर, और फिर कोशिश जब हमारी शुरू होगी तो उसके साथ अल्लाह का करम शामिल हाल होगा, तो वो रास्ता हमें नसीब हो जाएगा। खैर, आप फरमाती हैं कि 20 रोटियां ये रख लो। कुछ वक्त गुजरा, कनीज़ ने एक तजस्सुस अपने अंदर पाया तो उसकी तहकीक शुरू कर दी कि ऐसा आखिर क्यों हुआ। उसने जब तहकीक की तो तहकीक का जवाब ये मिला कि वो जो ग़ुलाम आया था ना किसी के घर से रोटियाँ ले कर, किसी और राबिया नामी खातून के घर वो रोटियाँ भेजी गई थी, वो गलती से इनके घर ले आया था। वो ले गया, घर वाले मालिकों को बताया तो उनने कहा कि हाँ वो रोटियां तो उनकी थी नहीं, तुम गलती से उनके घर दे के गए, ये फलां के घर दे के आओ और बाकी 20 रोटियां लेके उनके घर दे के आओ। तिलका उम्मत मोहम्मद, ऐ मूसा ये उम्मत तुझे नहीं मिल सकती, ये मेरे महबूब की उम्मत है। तो नीयत अगर सही होगी, अमल छोटा सा होगा तो अजर बहुत बड़ा। उसकी मिसाल हम दुनिया में देख सकते हैं, कैसे एक शख्स एक हाथ में गुठली पकड़े हुए है, वो आम की गुठली है, जामन की भी हो सकती है और वैसे कोई बीज भी हो सकता है। वो एक जगह देख रहा है कि मुझे कोई अच्छी सी जगह मिले तो मैं इसको ज़मीन के अंदर गाड़ दूँ। कितना वक्त लगा उस बीज को या गुठली को गाड़ने में? कितना वक्त लगा? 2-3 लम्हे। उसने वो गुठली गाड़ दी, कितना सामल है? नीयत क्या थी? ये रोड है, ये रास्ता है, यहाँ धूप है, लोगों के लिए साया नहीं है। नीयत ये थी कि ये उगेगा तो दरख्त बनेगा तो लोगों को साया मिलेगा। 2 लम्हे लगे, गुठली ज़मीन के नीचे चली गई, थोड़ा सा पानी डाला, बंदा चला गया। अब वो अमल जो छोटा सा अमल था वो बढ़ने लगा है, कुछ सालों के बाद बढ़ेगा। अल्लाह ने क्या फरमाया कि ऐ इब्ने आदम, जब तू अमल करता है तो मैं तेरे अमल को इस तरह पालता हूँ जिस तरह तू बकरियाँ पालता है। छोटे छोटे बच्चे पालता है, फिर वो माएँ बनती हैं, फिर वो बच्चे देती हैं, फिर वो माएँ बनती हैं, फिर वो बच्चे देती हैं, और थोड़े अरसे में तेरी बकरियों की तादाद बेशुमार हो जाती है। इस तरह मैं तेरे अमल पालता हूँ। वो छोटी सी गुठली लगी, दरख्त बना, छोटा सा अमल बढ़ते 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 वो दरख्त बन गया। अब दर्जनों लोग उसके नीचे बैठ के साया लेते हैं और एक गुठली से अब हज़ारों गुठलियों वाले फल फिर उसके ऊपर लग गए। छोटा सा अमल था, उसका अजर कितना बड़ा मिला। बिल्कुल इसी तरह
जब हम कभी अच्छी नीयत के साथ छोटा सा अमल कर लें तो उसका अमल यूं ही, उसका अजर यूं ही बढ़ता चला जाएगा, और कभी बहुत बड़ा काम, बहुत बड़ा अमल गलत नीयत के साथ जब हम करेंगे तो अमल भी बर्बाद हो जाएगा और अजर तो खैर मिलना ही नहीं है। हम नमाज़ पढ़ रहे हैं तो नमाज में हम क्या कह रहे हैं, साइंस आज कह रही है कि नमाज आपकी बेहतरीन वर्जिश है। मसा करना ये बहुत टेक्निकल है, आपके बीपी को कंट्रोल करता है, आपकी दिमागी सलाहियतों को बढ़ाता है, आपके पागलपन को दूर करता है, आपका जो क़याम और मखसूस अंदाज से रुकू करना और मखसूस अंदाज से सजदा करना, ये सब चीज़ें साइंस बता रही है कि आपके लिए बहुत नफ़ा बख्श हैं, आपकी बेहतरीन क्या है, ये वर्जिश है और उसकी बेहतरीन प्रैक्टिस है। फिर क्या हुआ, अभी वो एक हकीम साहब हैं, नेट पे वो मशवरे देते हैं ख़वातीन के लिए भी बहुत से, कभी किसी के वो चेहरे पे दाने निकल आए, कभी कुछ हो गया, कभी कोई प्रॉब्लम हो गया, तो वो अक्सर चीज़ों का इलाज बताते हैं कि तवील सजदा करें। सर्वे कीजिए कि उनके नुस्खे सुन के हमारी कितनी बहनों और बच्चियों ने लंबे सजदे करने शुरू किए होंगे, किए होंगे, डेफिनेटली किए होंगे, ये सच्ची बात है। क्या सोच के कि मेरे चेहरे से दाने ख़त्म हो जाएं, मेरे चेहरे पे बाल उग रहे हैं फालतू वो ख़त्म हो जाएं, मेरे ब्लड की सर्कुलेशन ठीक नहीं है वो ठीक हो जाए, मेरा कलर अच्छा नहीं है वो कलर अच्छा हो जाए, ठीक है, ये सजदा हो रहा है। आप फैसला कीजिए इन सजदों का सवाब कितना है, इनका अजर कितना है। हमने साइंस की बात को कितनी जल्दी माना और अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला वसल्लम के फरमुदाते अक़दस को रब्बे ज़ुल जलाल ने जिस मकसद के लिए हमें नमाज अता की, 1450 साल गुजर गई, आज तक हमने उसको उस तरीके से माना नहीं है। जब हम नमाज को उस अंदाज से, उन मानी के साथ और उन मफहूम के साथ नहीं पढ़ेंगे तो उस नमाज में से हमें कुछ मिलेगा नहीं। रोज़ा, सहरी को रोज़ा रखा, अल्लाह करीम ने और उसके हबीब ने तो फरमाया कि सहरी के हर निवाले के बदले तुम्हारे हलक से नूर उतरता है, तुम्हारे हर अमल के बदले तुझे कई कई 100 नेकियां अता की जाती हैं। और फिर जब तू थक जाए दिन को, रोज़ा रखा हुआ है, कुछ नहीं कर सकता तो ना कर, जाके सो जा, मगर गुनाह से बचता रहे तो तेरा सोना भी तेरे लिए इबादत बन जाता है। क्या हमारे रोज़े में इन चीज़ों की आमेजश है? हम कोशिश करते हैं कि हमारा रोज़ा इस लेवल पे चले जिसके हर एक्टिविटी के बाद हमारे लिए अजर मुरतब हो रहा हो। बहुत से लोग होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सी ख़वातीन, बहुत सी बच्चियां, बहुत से भाई और बच्चे होंगे, लेकिन उन बहुत सों से भी बहुत ज़्यादा वो होंगे जो इसी लेवल पे खड़े होंगे जिसका मैं आज जिक्र कर रही हूँ। किस पे? नमाज हमारी सिर्फ प्रैक्टिस और रोज़ा हमारा सिर्फ डाइटिंग प्लान, इससे ज़्यादा हमें कुछ नहीं मिलता। तो फिक्र इस बात की करने की ज़रूरत है कि महीना गुजरने लगा है, चंद दिन बाकी रह गए हैं, हम कहाँ खड़े हैं? हम अपना मुहासबा खुद कर सकते हैं, मैं कहाँ हूँ इसका सिर्फ मुझे पता होगा, आप कहाँ हैं उसका सिर्फ आपको पता होगा, कोई दूसरा हमारे बारे में कुछ नहीं कह सकता। लिहाजा यहाँ चेक हमने खुद करना है अपनी नीयत को। हम जा रहे हैं रोड के ऊपर, रास्ते में आपको शीशा टूटा हुआ नज़र आ गया, पत्थर पड़ा हुआ नज़र आ गया, ईंट पड़ी हुई नज़र आ गई कि रात में कोई अंधेरे में गुजरा तो टकरा के गिर सकता है, बाजू टूट सकता है, टांग टूट सकती है, सर फट सकता है, किसी को शीशा लग गया तो वह ज़ख्मी हो सकता है, कोई बच्चा गिर गया तो वो सख्त नुकसान उठा लेगा, उसको सख्त चोट लग जाएगी, ज़ख्मी हो जाएगा। गुजरते गुजरते आपके दिल में बस ये ख्याल आ गया जिसको मैंने अभी अर्ज़ किया, आपने क्या किया, ईंट उठाई, पत्थर उठाया, टूटा हुआ शीशा उठाया, साइड पे फेंक दिया, आप चल पड़े, क्या किया आपने, मुशक्क़त की, मेहनत की, वक्त लगाया, कुछ नहीं, वो आपके अंदर एक दर्द पैदा हुआ था जिसका नाम नीयत है। वो जो नीयत पैदा हुई तो आपने गुजरते गुजरते, वो आप पैर के साथ भी कर सकते थे, हाथ के साथ भी कर सकते थे, जैसे भी आपने किया, आप अपने काम पे रवां दवा हैं, चले गए, गुजर गए, तो उधर उधर क्या हो रहा है,
उधर तो अल्लाह की पूरी रहमत हरकत में आ गई, उधर तो मंजिल बदल गया है, उधर तो रब्बे करीम ने फरिश्तों को फौरन वर्किंग पे लगा दिया कि चलो मेरे बंदे के लिए इतने इतने हजार सवाब लिखो, इतनी सुन्नतों के बराबर सवाब अता कर दो, और इतने शहीदों के बराबर सवाब अता कर दो, और इतने लोगों को जो फ़ायदा पहुंचा है उनके उन फवायद के बराबर दस दस के साथ ज़रबे देकर उसके नामा अमाल में लिखते जाओ। आपने क्या किया, रब क्या कर रहा है, ये वो इखलास था, आपको खबर भी नहीं, और उधर आपके लिए पहाड़ अजर व सवाब के मुरतब हो गए। ये नीयत का कमाल है और उस इखलास का कमाल है जो आपके अंदर अल्लाह के बंदों के लिए पैदा हुआ है। तो अगर ये मामूली सा छोटा सा काम जो है ये हमारे लिए इतना समरबार हो सकता है, तो जब हम सोच समझ कर टाइम लगा कर इखलास के साथ काम करते जाएंगे, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तो क्या होगा। अब वही ईंट जब आप घर के बाहर निकले तो आपने देखा कि मेरे दीवार के ऊपर ईंटें पड़ी हुई थी और किसी ने जानबूझ के नीचे गिरा दी ईंट, एक भी पड़ी है दूसरी भी पड़ी है, आप क्या करते हैं, आप बाहर निकल के पहले तो गालियां देते हैं, ये कौन ऐसा करके गया, किसने मेरी ईंटें उठाई, और बातें करते हुए गालियां देते हुए आप वो ईंटें उठाकर पीछे करने की बजाय मुशक्क़त से ज़ोर लगा के अपनी दीवार के ऊपर रखते हैं। अब आपको क्या मिला, अब सिवाय उन दो ईंटों के और कुछ नहीं मिला, और नामा अमाल में जो कुछ आपने लिखवा लिया वो अलग से गुनाह है। ईंट वही है मगर इखलास बदला, नियत बदली, सोच बदली, तो क्या से क्या हो गया। ये हमारी जान है तमाम तर आमाल की, तमाम इबादतों की। मैंने अर्ज़ किया कि मैंने आज बिलखसूस इस मौजू का इसलिए इंतखाब किया कि जो आगे आने वाला हमारा अशरा है उसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रज़ा नसीब हो सके, खुशनूदी नसीब हो सके, और हम फैसला कर सकें कि हमने क्या करना है। अभी हमारे पास आज का दिन भी है, कल का दिन भी है, फिर उसके बाद ताक रातें आ रही हैं, और हमने आगे क्या करना है। हमारे लिए बहुत से रास्ते इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस सोच के साथ चलने की वजह से आसान हो जाएंगे। अब कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम काम एक कर रहे हैं और उसमें नियतें कई हो जाती हैं, उन नियतों के भी मुख्तलिफ मकामात हैं, वो नियतें कैसी जमा हुई हैं, क्या सारी अच्छी हैं, सारी बुरी हैं, कुछ अच्छी हैं, कुछ बुरी हैं, क्या सूरत हाल है। देखिए कि अगर आपका एक काम है और उस काम में आपने ज़्यादा नियतें शामिल कर लीं और वो सारी अच्छी नियतें शामिल की, तो क्या होगा, फिर उस अमल का अजर, उसका हुसन, उसका नूर फिर बढ़ता चला जाएगा। मसलन आप अभी यहाँ ये गुफ्तगू सुन रहे हैं, अगर आपने ये नियत की होती कि हम अपने महबूब की बातें सुनने जा रहे हैं, अपने अल्लाह का दीन समझने जा रहे हैं, फिर उसको सुनकर हमने उस पर अमल करना है, तो आप गिनती खुद करते जाइए, फिर हमने उसको महफूज रखना है, फिर हमने उस पर अमल करना है, फिर हमने उन बातों को, उन अहकाम को दूसरों तक पहुंचाना है। कितनी नियतें हो गई, ये सारी अलग अलग नियतें हैं। ये अगर यहाँ बैठने से पहले आपने सारी नियतें की होती तो बयक वक्त यहाँ बैठने पर आपको इतने अमाल का सवाब मिल रहा होता। बैठे बैठे अभी भी की जा सकती हैं, ये राज की बात है। हाँ जी, अगर मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का बंदा मजमे के अंदर बैठे बैठे अपने रब से ताल्लुक़ जोड़ के अंदर ही अंदर तौबा कर लेता है और रब इतना बड़ा इनकलाब बरपा कर सकता है, तो उसके महबूब के उम्मती बैठे बैठे नियतें क्यों नहीं कर सकते, वो भी कर सकते हैं। इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला आमालिकुम, याद रखो अल्लाह तुम्हारी सूरतों को, शक्लों को, चेहरों को, फैशन को, मेकअप को, कुछ को नहीं देखता, वला आमालिकुम, और ना बज़ाहर जो तुम्हारे आमाल की सूरतें हैं उनको देखता है, तो फिर क्या देखता है अल्लाह करीम, वलाकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम व नियातिकुम, वो तुम्हारे दिलों के अंदर देखता है और तुम्हारी नियतों को देखता है, बस उस पर वो सवाब मुरतब फरमाता जाता है, फरमाता जाता है।
हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक हज़रत शद्दाद बिन औस रवायत करते हैं, कहते हैं कि मैं हजूर की बारगाह में बैठा, मैंने सुना कि आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि समीअतु रसूलल्लाह इन्नी अतखव्वफु मिन उम्मती। आपने फरमाया कि मुझे अपनी उम्मत पर खदशा है, डर है, खौफ है। कब? मिम बादी, अपने बाद। अश्शिर्क व शहवतुन खफीज, शहवत खफी का और शिरक असगर, यानी यहाँ शिरक से मुराद शिरक असगर है। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि मेरे बाद मुझे अपनी उम्मत पर ये कतई डर नहीं है कि वो मुशरिक होगी। आज बेशक हज़ारों फतवे लगते रहे एक दूसरे पर, ये तो ज़िद की जंग है, वरना जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दहन मुबारक से निकल चुका है वो कभी बदल नहीं सकता, तो शिरक नहीं हो सकता। तो आपने फिर वजाहत फरमाई, फरमाया या शद्दाद इन्नहुम ला याबुदूना शमसन वला कमरा वला हजरम वला वस्का। ये शिरक से मुराद ये नहीं कि मेरी उम्मत मेरे बाद सूरज को पूजने लग जाएगी, चाँद को पूजने लग जाएगी, पत्थरों को और बुतों को पूजने लग जाएंगी। नहीं, जिसको मैंने शिरक कहा वो क्या है, वला की युराऊना बि आमालिहिम, वो अपने कामों में रिया शुरू कर देंगे और रियाकारी शिरक असगर है। यहीं पर अगर हम जायज़ा ले लें तो हमें ख़ुद पता चल जाएगा कि हमारे जितने काम होते हैं उसके अंदर कहाँ इखलास होता है और कितनी रिया होती है, और कभी कभी हमें ख़ुद पता ही नहीं होता। उसके लिए ज़रूरी है वही काम जिसको हम मुहासबा कहते हैं। हम सोचें हमने काम किया तो काम करने के बाद हमारे पल्ले कुछ पड़ा कि नहीं, हमें उसके बदले में कुछ मिला कि नहीं, वो काम इस लेवल का था कि नहीं, उसका कोई मयार था कि नहीं, हम इन चीज़ों को सोच सकते हैं। जी, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि जिसके काम में या काम करने के दौरान जिसके सीने में ज़रा सी भी रिया होगी, काम कबूल करना तो अलग बात है, मैं एक और बात करने जा रही हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसके सीने में ज़रा सी भी रिया होगी उस शख्स की बख्शिश नहीं होगी। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये फरमाने आलीशान भी है, आपने फरमाया अखलिस दीनक, ए इंसान अपने दीन को खालिस कर ले। यकफी कल कलीलु मिनल अमल, जब तेरा दीन खालिस हो गया ना तो तेरा छोटा सा मामूली सा काम भी तुझे काफ़ी हो जाएगा। जिसकी मिसाल अभी मैंने गुठली के साथ भी दी, दरख्त उगाने के साथ भी दी, और ईंट या पत्थर रास्ते से हटाने के साथ भी पेश की कि वो छोटा सा अमल था मगर वो तुम्हें काफ़ी हो गया। अल्लाह के यहाँ जब कबूल हो गया तो वो तुम्हें काफ़ी हो गया। एक तो ये कि दुनिया में उसकी प्रोग्रेस हुई, फिर अल्लाह ने अपनी शान के मुताबिक अभी उसकी प्रोग्रेस बनानी है, उसकी नशो नुमा होनी है, वो बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। और जब तक तू मैदान क़यामत में रब की बारगाह में जाएगा तो फिर वही होगा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा क़यामत के मैदान में चल रहा होगा, चलते चलते ख्याल आएगा, पीछे पलट के देखेगा तो फिर पलटा ही रह जाएगा, फिर हैरानगी की इंतहा होगी, और देखता रहेगा तो फिर अर्ज करेगा ऐ अल्लाह ये क्या है, ये मेरे पीछे तो नेकियों का नूर का पहाड़ चलता हुआ आ रहा है। तो अल्लाह तबारक व तआला फिर जवाब इरशाद फरमाएगा कभी इस बात से कि ये तेरा सदका व खैरात है जो बढ़ता रहा और आज जिस शक्ल को पहुंच गया। कहीं इरशाद है कि ये तेरे पीछे जो तेरे लवाहिकीन, तेरी औलाद, तेरे अजीज़ो अकारब, तेरे अहबाब, वो सब तेरे लिए जो सदका करते रहे, इसाले सवाब करते रहे, ये उसकी वजह से नूर का पहाड़ तेरे साथ चलता आ रहा है। तो मैंने क्या अर्ज़ किया, आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान अखलिस दीनक यकफी कल कलीलु मिनल अमल, कि मुखलिस हो जाओ अपने दीन के साथ, फिर छोटे छोटे अमल भी तुम्हारे लिए काफ़ी हो जाएंगे, फिर बहुत बड़े बड़े अमल करने से पहले ही रब तुम्हें बख्श देगा। फिर इरशाद फरमाया इन्नल्लाह ला यक़बलु मिनल अमल, कि अल्लाह करीम कभी भी ऐसा अमल कबूल नहीं फरमाता
इल्ला मा काना लहू खालिसा, जो खालिस उसके लिए ना हो। और वबतुगी बिही वजहहू, जिस काम या जिस अमल के बदले में अल्लाह की रज़ा खुशनूदी ना चाही गई हो वो काम अल्लाह कबूल नहीं करेगा। वक्त होता तो इसकी बहुत सी मिसालें मैं मज़ीद आपको समझाने के लिए पेश करती, मगर क्या करें, हमें वक्त का ख्याल रखना पड़ता है और अपने मज़मून को उसी में मुकम्मल करना पड़ता है। उलमाए किराम ने तो यहाँ तक फरमाया कि अगर एक इंसान अमल कर रहा है और उस अमल में 90% तवज्जो उसकी अपने रब की तरफ है, गौर फरमाइएगा कितनी, 90% तवज्जो अपने रब की तरफ है और उसमें 10% तवज्जो अपनी ज़ात के लिए भी है कि मैं ये काम कर रहा हूँ या कर रही हूँ तो इसमें से इतने बेनिफिट्स मुझे भी मिलेंगे, मेरा नाम भी बुलंद होगा, मेरी मशहूरी भी होगी, लोग मेरी इज़्ज़त भी करेंगे और मुझे भी आलिम कहेंगे, मुदर्रिस कहेंगे, मेरा एहतराम होगा, अदब होगा, सिर्फ 10% ये बातें और 90% अल्लाह के लिए। तो चंद दिन पहले मैंने मिसाल दी थी कि हलाल के अंदर एक कतरा भी हराम का जब शामिल हो जाएगा तो सारे हलाल को हराम कर देगा। तो 90% अल्लाह की तरफ तवज्जो के अंदर 10% आपकी ज़ात की तवज्जो, शोहरत की तवज्जो जब शामिल हो जाएगी तो वो 90% को भी ज़ाया कर देगी। अब आप देख लीजिए कि मायार कौन सा मतलूब है, जिस मायार के बाद हमारा एतिकाफ़, हमें दो हज, आपने क्या समझा कि बस मैं पर्दा लगा के बैठ जाऊँगी तो मेरे दो हज हो जाएंगे, मेरे दो उम्रे हो जाएंगे, ज़रा सोचे ना, बदल किसका है, नेमुल बदल किसका है। आप लाखों रुपया जमा करें, पासपोर्ट बनवाएं, वीज़ा लगवाएं, महीनों का सामान साथ लें, किराए खर्च करें, वक्त लगाएं और फिर जाकर इंतहाई मुशक्क़त, अरफात में जाना मजाक है, मिना में जाना, मुजदलफा में रात गुजारना ये सब आसान काम है, फिर चल चल के 3 दिन जो मिना में कंकरियाँ मारने के लिए जाना ये आसान काम है, फिर उस रश में कि जहाँ आप एक कदम भी नहीं उठा सकते वहाँ जाके तवाफ़ करना और साई करना और इतने दिन रह के वापस आना, तो अभी भी गारंटी नहीं है कि आपका हज कबूल है कि नहीं। और जब अल्लाह और उसके हबीब फरमा रहे हैं कि दो हज वो भी मबरूर, दो उम्रे वो भी मकबूल, तो क्या जो हमारी हालतें एतिकाफ़ वाली या इबादत वाली या तिलावत वाली या रोज़े वाली हैं क्या इतना ही सवाब लेने के काबिल है? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके अंदर मुनहमिक होकर और इसको बार बार समात फरमाकर इसको समझने की कोशिश फरमाइए। क्या पता एक दिन का तदब्बुर, एक दिन का गौर हमारी पिछली भी और अगली भी इबादत कबूल करवा जाए। 90% अल्लाह के लिए, 10% शोहरत के लिए, कबूलियत तब भी नहीं है तो फिर क्या करें? एक खूबसूरत सी बात अपने दिलों के अंदर नक्श कर लें। एक बेटा अपने बाप से सवाल करता है कि मा अहला कलामी अस्हाब रसूलिल्लाह, ए बाप मुझे ये तो समझाएं कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब थे उनका कलाम कितना लज्जत अफरोज, कितना आला, कितना पुरतासीर और किस कदर गर्विदा कर लेने वाला होता था, क्यों? सवाल बहुत अहम है ना, इसका जवाब भी बहुत अहम है। कहा कि मा अहला, इतना मीठा, इतना शीरी, इतना लज्जत देने वाला, इतना पुरतासीर कलाम असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्यों होता था? मतलब उसकी लज्जत, उसकी मिठास, उसकी शीरीनी का कैसे पता चलता है? कलाम की मिठास ये होती है, कलाम की लज्जत ये होती है कि जूं ही आपके मुंह से वो अल्फाज निकलें सुनने वाले के दिल की गहराइयों में उतर जाएं, और उतर के उन्होंने वहाँ पड़े नहीं रहना, उस उतरने का मतलब ये है कि सुनने वाला सुनता जाए और सब कुछ छोड़ के फिर उस अमल के लिए तैयार हो जाए। ये थी सहाबा इकराम के कलाम की मिठास। उनके लिबास धुले हैं तो या नहीं, परवाह नहीं है, पूरा लिबास है भी या नहीं, पुराना है या नया है, पैवंद ज़दा है
या पैवंद के बगैर है, उन्हें तो किसी चीज़ की परवाह नहीं होती थी। और फिर उनकी पर्सनैलिटीज इन तमाम चीज़ों में से किसी चीज़ की मोहताज भी नहीं होती थी। पानी में से गुजरना पड़ा है तो मोज़े उतार के कंधे पे रख लेते हैं अमीरुल मोमिनीन, अपने जूते उठा के हाथ में पकड़ लेते हैं और तहबंद उठाकर पानी में से गुजर जाते हैं। ये मोमिनों के अमीर हैं। शान तो तब भी कम नहीं होती, महसूस भी नहीं होता कि मेरा मकाम क्या है और मैं क्या कर रहा हूँ। तो बाप ने जवाब दिया, बेटे उनका कलाम इसलिए मीठा, लजीज, शानदार और पुरतासीर होता था, لِأَنَّهُ أَرَادُوا لِوَجْهِ اللَّهِ, کہ وہ بولنے سے پہلے بھی سوچتے, بولنے کے بعد بھی سوچتے اور بولتے ہوئے بھی اللہ کی رضا کے سوا, اللہ کی خوشنودی کے سوا ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا تھا۔ اپنی ذاتوں کی تو مکمل نفی کر چکے تھے وہ لوگ, اس لیے جو ہی ان کی زبانوں سے کلام نکلتا لوگ عمل کے لیے تیار ہو جاتے۔ तो क्या पता चला कि आप थोड़ा सा अमल कर लें मगर खालिस कर लें। ये तो दुनिया वाले भी कहते हैं कि चीज़ थोड़ी हो वो खालिस हो, तो मिलावट वाली चीज़ ढेरों हो मनों के हिसाब से हो तो दोनों का आपस में कोई मुकाबला नहीं। वो जो थोड़ी सी है मगर खालिस है, वैल्यू उसकी ज़्यादा है, कीमत उसकी ज़्यादा है। अल्लाह के हाँ भी कीमत किसकी ज़्यादा लगेगी? ढेरों नफल, दस दस कुरान पाक, सौ सौ नफल जिनके अंदर जानी कोई नहीं वो फ़ायदा देंगे, या सिर्फ दो नफल, चार सजदे बस, जहाँ खड़े होके आंसू नहीं रुक रहे, जिस्म थर थर कांप रहा है, दिल दहल रहा है, अल्लाह की मोहब्बत में तड़प रहा है, रोंगटे खड़े हैं उसकी खशियत में, बस वो दो नफल तुम्हारे, और दूसरी तरफ पूरी रात जाग कर सजदे पे सजदा करके सौ नफल पूरे करने वाले के उन दो के साथ भी मुकाबला नहीं कर सकते। फुज़ैल बिन अय्यास ही फरमाते हैं कि रुब्ब अमलिन कलील तो कब्बिरुहुन्निया, बहुत से छोटे छोटे अमल ऐसे होते हैं कि नियत उनको बहुत बड़ा कर देती है। वरुब्बा आमलिन कबीर तो कल्लिलुहुन्निया, और बहुत से बड़े बड़े अमाल ऐसे होते हैं कि नियत उनको छोटा सा कर देती है। अल्लाह वालों की छोटी छोटी सी बातें कितनी बड़ी होती हैं। एक एक जुमले का वज़न ज़मीन व आसमान के बराबर होता है। गौर फरमाइए, ये आप तालिबात के लिए, मौलिमात के लिए ये बहुत बड़े तोहफे हैं, ये बहुत बड़े ख़जाने हैं, अगर इन जुमलों को ही आप याद करके कभी कभी दोहरा लिया करें। क्या फरमाया कि रुब्ब अमलिन कलील तो कब्बिरुहुन्निया, और रुब्ब अमलिन कबीर तो कल्लिलुहुन्निया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहुत शानदार हदीस जो आप पहली मरतबा सुनेंगे, यकीनन आप इसे समात फरमाइए और फिर अपना मायारे ज़िंदगी, मायारे इबादत, मायारे रियाजत और यकसर आने वाले 10 दिनों को बदल के रख दीजिए, और उस अपनी दुआ में मुझे भी ज़रूर शामिल फरमाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को तरगीब दी कि खुफिया नेकी, छुपा कर नेकी करना, सदका करना बहुत दराजात रखता है, बहुत शान रखता है और उसकी बहुत फजीलत है। हमारी तरह लोग महीनों सालों सोचते नहीं थे कि जब कभी टाइम मिलेगा रिलैक्स होंगे, अभी आगे चल के फिर कर लेंगे, चलो इस रमज़ान के 10 दिन रह गए हैं, अगले रमज़ान में हम बहुत अच्छा रमज़ान गुजारेंगे। और अगर अगले रमज़ान के अगले दिन से पहले ही हम ही गुजर गए तो रमज़ान कैसे गुजारेंगे? सहाबा इकराम ने जब सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुफिया सदक़े की बहुत फजीलत इरशाद फरमाई है, रात हुई, एक सहाबी ने अपने दिल में इरादा कर लिया
किसी को नहीं बताया, शेयर नहीं किया, साथी नहीं बनाया, उसी बात को लेके कि हुजूर ने खुफिया करने का हुक्म दिया है। तो अपने दिल में सोचा ला तसद्दकन अल्लैल, बस मैं तो आज रात को सदका करूंगा। हुजूर ने फरमाया ना खुफिया सदका करना है, तो मैं आज रात खुफिया सदका करूंगा। फखरजा भी सदाकतिन फवजाहा फी यदि सारिक, रात के अंधेरे में निकले, वो बिजलियों का दौर तो नहीं था, स्ट्रीट लाइट्स तो नहीं चल रही होती थी, रात के अंधेरे में निकले, जो शख्स नजर आया उसके हाथ पे सदका रख दिया, सदका रख दिया। फअसबहन नासु यतहद्दसून, सुबह हुई तो लोग आपस में बातें कर रहे थे। आपको पता है रात के अंधेरे में भी बात हो जाए तो सुबह होते ही पूरी बस्ती में फैली होती है, एक से दूसरे, दूसरे तीसरे चौथे, सबको पहुंच जाती है, बात पहुंच गई। बात क्या पहुंची? फअसबहन नासु यतहद्दसून, कि सुबह हुई तो लोग आपस में बातें कर रहे थे। क्या? तो सुद्दिका अला सारिक, अरे रात को कोई चोर को सदका दे गया, है ना अजीब बात, ये बातें होने लगी। तो ठीक है, वो देने वाले तक भी बात पहुंच गई, मगर नेकी का इरादा नहीं छोड़ा। अगली शाम हुई तो फिर दिल में सोचा ला तसद्दकन अल्लैल, मैं आज रात भी सदका करूंगा। फखराजा भी सदाकती फवजाहा फी यदी जानिया, आज रात में जब वो निकले रात के अंधेरे में, हाथ में सदका पकड़ा है, अंधेरे में जो भी नजर आया उसको सदका दे दिया, सुबह शोर मच गया। फअसबह अन्नासु यतहद्दसून, सुबह उठ के लोग फिर बातें करने लग गए। तो सुद्दिका आला जानिया, अरे रात में कोई जानिया बदकार औरत को सदका दे गया, तो जब ये लोग सदका लेने लग जाएंगे तो क्या होगा, इनकी बदकारियां तो और ज़्यादा बढ़ेंगी। पहले चोर को दिया तो वो तो पहले चोरियां कर करके इकट्ठा करता है, अब कोई नेक आया उसको सदका ही दे गया। इस तरह से आपस में बातें होने लगी, दो रातें गुजर गईं। तीसरी रात आई तो ला तसद्दकन अल्लैल, आज भी आपके ग़ुलाम ने सोचा कि मैं तो आज भी सदका ही करूँगा। फखराजा भी सदका, फिर हाथ में सदका लेके निकले रात को। फवज़ाहा फी यदि गनी, अब एक अमीर कबीर आदमी रात को कहीं निकला था, किसी काम से निकला होगा, चहलकदमी के लिए निकला होगा, रात के अंधेरे में नजर आया और उसके हाथ पे सदका रख दिया। फअसबह अन्नासु यतहद्दसून, सुबह फिर सूरत हाल वही, लोग बातें कर रहे हैं, ले जी तो सुद्दिका अला गनी, अब अमीरों को भी सदके दिए जाने लगे, अब लोग आपस में यही गुफ्तगू कर रहे हैं। तो क्या होता है, तीन दिन जब वो बंदा ए खुदा ये बातें सुनता है सुबह उठकर, रात में उसके साथ ये मसला होता है कि एक दिन चोर, दूसरे दिन जानिया औरत, और तीसरे दिन अमीर कबीर बंदा, तो कहते हैं अल्लाहुम्मा लकल हम्द, या अल्लाह तू भी तो बेनियाज है, तू भी तो करीम है, अला सारिक, तूने चोर को सदका दिला दिया, अला जानिया, फिर तूने जानिया को सदका दिला दिया, व अला गनीज, फिर तूने अमीर कबीर आदमी को सदका दिला दिया। अल्लाह की तरफ से जवाब आया, कहा बंदे तूने मेरे महबूब का फरमान सुनकर अपने आप को उस पर कुर्बान किया, और मेरे महबूब की बात को सच्चा समझते हुए तूने उस नेकी को अपनाया जिसके अजर के बारे में मेरे हबीब ने तुझे आगाह किया था, और उसकी बुलंदी और उसकी वसअत के बारे में तुझे बताया था। तो सुन अन्ना सदकता का फ़कद कुबिलत, तेरा सदका तो कबूल हो चुका है, तेरा सदका कबूल हो चुका है। ये एक जवाब आया। फरमाया दूसरा जवाब सुन जिसकी तुझे असल तलब है। वो दूसरा सवाल क्या है, जवाब क्या है? फरमाया वला अल्लस सारिक, और वो जो चोर है ना जिसके बारे में लोग बातें कर रहे हैं, उसको सदका मिल गया, तो तेरा सदका उस तक पहुंचा। यस्ताइफु बिहा अन सारिका, तेरा सदका मिलने की देर है, चोर ने चोरी से तौबा कर ली है, चोर ने चोरी से तौबा कर ली है। किस वजह से? वो जो इखलास के साथ रात को छुप कर तू मेरी रजा के लिए सदका लेके गया, वो इसका मुस्तहिक था या नहीं था, मगर तेरा वो पाक माल तेरी पाक नियत के साथ जब उस तक पहुंचा, तो खाना तो वो खाता ही था,
अब जब उसने उससे खाना खाया तो उसका नूर जब उसके अंदर उतरा तो उसने चोरी से ही तौबा कर दी। फिर फरमाया कि वला अल्लज़ानिया, और रही वो बदकार औरत तो सुन, तस्ताइफु बिहा अन जिनाहा, उसने तो जिना से ही तौबा कर ली, उसने सच्ची तौबा कर ली है बदकारी से, उसने बदकारी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। और ये क्यों हुआ है? ये तेरे उस पाक सदक़े की वजह से जब उसके हाथ में पहुंचा और वो रिस्क बनकर उसके अंदर उतरा तो उसके नूर से अल्लाह तबारक व तआला ने उसके अंदर से सारी गंदगियां दूर कर दी। वला अल्लल गनी, और बाकी बचा मालदार तो या तबिर, उसने इस सदक़े से सबक हासिल किया तो क्या किया? फयुन्फिकु मिम्मा आताहुल्लाह, उसके पास ढेरों माल था, खजाने थे, मगर बखील था, उसने कभी तेरे रब के रास्ते में खर्च नहीं किया था। जब तेरा सदका रात के अंधेरे में उसके हाथ में पहुंचा है तो वो सोचने पे मजबूर हो गया है कि ये कौन बंदा है जिसके पास मुझसे भी ज़्यादा माल दौलत है, जो इस तरीके से आके मुझे गरीब समझ के मेरे हाथ पे रख गया। तो तेरी इस अदा ने उसको इतना बदल दिया कि फयुन्फिकु मिम्मा आताहुल्लाह, अब अल्लाह के दिए हुए में से उसे भी दिल खोल के खर्च करना शुरू कर। अब आप सोचिए, हमने सारी गुफ्तगू में क्या समझा? इखलास, ज़ाहरी बातनी आमाल में, सदक़ात में, अपनी इबादतों में, अपनी गुफ्तगू में, ये तमाम चीज़ें जब मुखलस हो जाएंगी, यानी इनके अंदर इखलास आ जाएगा और हम मुखलस हो जाएंगे, तो बस फिर वहाँ मिकदार नहीं देखी जाएगी, क्वांटिटी नहीं देखी जाएगी, आपकी अच्छी नीयत को देखा जाएगा और मामूली से मामूली काम जो है वो पहाड़ों से भी अजर व सवाब में बढ़ जाएगा। तो ये हमारा हासिल है हमारी गुफ्तगू का, आज हमारी ज़ुबानों में तासीर क्यों नहीं? मुबल्लिगात, मेरी तमाम साथी मुदर्रिसात, इस जुमले पे ज़रूर तवज्जो फरमाएं और दिन रात इसको सोचें, हमारी ज़ुबानों में तासीर क्यों नहीं? हम घंटों बैठ के वाज़ करते हैं, साल में 360 दिन, 365 दिन भी अगर हम मिले तो हम लगे रहते हैं, नतीजा कितना है? कितने लोग हमारी बातें सुनकर नेक होते हैं, तौबा कर लेते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने लग जाते हैं, बुराई से नफ़रत करने लग जाते हैं, कितने हैं? हम गिनना शुरू करें, मुहासबा करें अपना, तो हम अपनी अपनी औकात खुद ही देख सकते हैं। वजह क्या है? हमारे अंदर अमल नहीं है, अमल है तो इखलास नहीं है, रिया है, शोहरत है, दूसरी और चीज़ें अंदर मिक्स हो चुकी हैं। जब वो सहाबा इकराम वाला इखलास हमारे अंदर पैदा हो गया जो बाप ने बेटे को समझाया था कि लि अन्नहु अरादु लिवजहिल्लाह, वो जो भी करते हैं बस अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए करते हैं। तो आज कितना खूबसूरत दिन है, कितना खूबसूरत वक्त है, कितनी शानदार घड़ियां हैं, अगर ये जुमला हमारे अंदर उतर जाए और हम इसकी अहमियत को समझ लें और दूसरों को दावत देने से पहले अपने आप को बदलने का काम शुरू कर दें, तो बस फिर वो वक्त आ जाएगा कि इधर से गुफ्तगू अदा होगी और आगे अमल होता हुआ नज़र आने लग जाएगा। ज़रूरत हमें क़यामत तक किसी अमल की रहेगी, इसी जुमले की रहेगी, इसके बग़ैर ना हमारी तबलीग कारामद है, ना हमारे वाज़ और नसीहत फ़ायदा दे सकते हैं। अगर हम मुखलिस हैं इस बात से कि अल्लाह का दीन हर तरफ नज़र आना चाहिए और उसका नूर पूरे आलम को मुनव्वर करता हुआ नज़र आए, तो फिर यकीनी तौर पे सबसे पहले हमें अपने ऊपर नज़र डालनी पड़ेगी। आगे शब्बेदारियाँ आ रही हैं, एतिकाफ़ आ रहे हैं, सदका, ज़कात, ये सारी चीज़ें अभी हमारी अदा करने वाली हैं, तो ये थोड़े से दिनों में हम देख लें। एक एतिकाफ़ हम बैठते हैं तो यकीन कीजिए कि हमारे कम इल्मी की वजह से इस एक एतिकाफ के अंदर इतनी खराफात शामिल हो चुकी हैं और इतनी रिया शामिल हो चुकी है, आधी बरादरी बिठाने आती है, आधी बिरादरी उठाने आती है, बैठते हुए फूलों के हार चाहिए, उठते हुए पैसों के हार चाहिए। हम क्या कर रहे हैं? ये कौन सा एतिकाफ है? एतिकाफ तो था कि हर चीज़ से कट कर अल्लाह के हाँ एक गोशा तलाश करना और फिर उस गोशा तन्हाई में अपने रब से राजो न्यास की बातें करना।
वो सारा तो पीछे रह गया, उसका तो कोई नामो निशानी नहीं है। और ये सब चीज़ें हो रही हैं, मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि कोई भी सुनने वालों में ये अपने ऊपर कभी भी माइंड ना करे, अपने ऊपर ना ले। हम जब बात करते हैं तो हम मजमूई तौर पे बात करते हैं। जो मुखलिस है वो हमारे सर का ताज है, जो मुकर्रब है उसकी वजह से तो हमारी बख्शिश होगी, जो परहेजगार है उससे तो हमने दीन सीखना है और अपने अमाल को दुरुस्त करना है उसके अमाल को देख के। लेकिन बताना उनको होता है जिनके अमल में खराबी होती है, उसमें हम खुद भी सारे शामिल हैं। तो अल्लाह करीम से दुआ करते हैं कि आज के इस खूबसूरत और अमली मौजू पर हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।